आज मैंने सोचा चलो घर की कुछ चीज़ें धोकर उन्हें भी नया सा एहसास दिला दिया जाए। वैसे एक बात बताऊं, घर की चीज़ें भी बड़ी मज़े की होती हैं। जितने प्यार से इन्हें साफ करो उतनी ही जल्दी दोबारा कहती हैं चलो फिर से शुरू हो जाओ। कभी कभी तो मुझे लगता है ये चीज़ें आपस में प्लान बनाती हैं कि एक साफ हो जाए तो दूसरी गंदी हो जाए। खैर सफाई तो चलती रहेगी, लेकिन एक बात ज़रूर है, साफ सुथरा घर देखकर जो सुकून मिलता है वो सारी थकन आदि कर देता है। और अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो कहते हैं बस आज कुछ नहीं करना, तो फिर आपको भी घर की चीज़ें यही जवाब देती होंगी, हमने कब आपकी सुननी है। और सच बताऊं तो कभी कभी तो मुझे लगता है कि घर की चीज़ें रात को आपस में बैठकर मीटिंग करती होंगी। एक कहती होगी कल मेरी बार ये गंदा होने की, और दूसरी बोलती होगी नहीं जी आज मैं ज़्यादा चमकूंगी ताकि मुझे पहले से ज़्यादा साफ किया जाए। और मैं बेचारी हर रोज़ यही सोचती हूँ कि आज तो काम जल्दी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन घर भी शायद दिल में ही कहता है कि इतनी भी क्या जल्दी है मैडम, अभी तो बहुत कुछ बाकी है। खैर एक बात तो माननी पड़ेगी, घर के काम कभी भी ख़त्म नहीं होते, बस हम बीच में चाय पीकर खुद को तसल्ली दे देते हैं कि आज हमने बहुत ज़्यादा काम कर लिया।